नमस्कार दोस्तों, मीना बुटीक में स्वागत है। आज एक सूट के लिए बॉट नेक डिज़ाइन बनाने वाले हैं। फ्रंट में एक बेहतरीन डिज़ाइन क्रिएट करने के लिए ये देखिए मैंने कुछ बीड्स का यूज़ किया है। साथ में कॉन्ट्रास्ट में इसमें पिंक कलर जो लाइनिंग के साथ में होगा ये कपड़ा यूज़ करूँगा। इससे एक बेहतरीन बॉट नेक बनाएंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट करूंगा, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर लें और बेल का आइकन दबाकर ऑल पे क्लिक करें ताकि हमारे वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रही। तो चलिए सीख लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहां पर ऑलरेडी मैंने एक कुर्ता कटिंग कर रखा है, तो इस पे तो बाद में कटिंग करेंगे। पेपर फ्यूजिंग अपनी ज़्यादा वेस्टेज न जाए उसके लिए मैंने यहाँ पर सबसे पहले पेपर पे यहाँ पे कटिंग करेंगे। ये देखिए इस तरह से आप एक पेपर ले लें, डबल फोल्ड कर लें और ये ऊपर का निशान सबसे पहले लगा लें या इससे लगा लें। आप बॉट नेक की चौड़ाई रखेंगे करीबन 4.5 इंच। यहाँ पर ये शोल्डर है ऐसा मान लीजिए अपने, और डीप नेक रखेंगे इसे 4 इंच। इस तरह से आप मार्किंग कर ले इसे, और इस तरह से भी आप मार्किंग कर लें और इसे या तो आप इस तरह से मिला दें या आपके पास ऐसा स्केल है तो इसे इस तरह से लें और यहाँ से इसे मिला लें तो ये परफेक्टली शेप देगा बॉट नेक का। तो दोस्तों ये तो हो गई इसकी मेन कटिंग। अब हमें ये बराबर लेना है, जितना हमें तैयार रखना है। या आप इंची टेप से भी नाप कर इसे बराबर निशान लगा सकते हैं इस तरह से, और इसे कटिंग कर लें। ये देखिए ये वाला मेरा जो है बॉट नेक होगा और इसमें जो है पलटेंगे, जो नीचे होगा ये तो रेडी रहेगा। और इसे भी कटिंग कर लेते हैं, इसे भी बराबर से अंदर की तरफ चला जाएगा ये। तो ये वाली पट्टी होगी, इसे थोड़ी छोटी भी कटिंग कर सकते हैं इस तरह से। इसे अपने को 2 बॉट नेक कटिंग करने हैं, एक डीप और एक बड़ा, ठीक है। अब हमें क्या करना है, ये देखिए यहाँ पर इसे छोटे वाला जो ऊपर की तरफ है इसे मैंने सेम बराबर यहाँ पर निशान लगाया है, यहाँ पर निशान लगाया है। और ये वाला जो एक्स्ट्रा पेपर फ्यूजिंग मैंने रखा है, जब ये वाला बनाएंगे तो यहाँ तक इसमें दबाव आएगा तो ये इसके नीचे चला जाएगा, ठीक है। और ये मैंने सेम बराबर ही इसे निशान लगाया है, सिर्फ इसको तो बराबर कटिंग करेंगे और इसमें नीचे की तरफ थोड़ा सा एक्स्ट्रा पेपर फ्यूजिंग लेकर कटिंग करेंगे। तो ये वाले सब कटिंग मैं कर लेता हूँ। इस तरह से अपना जो बॉट नेक है कटिंग हो चुका है। ये देखिए इस तरह से हमने पेपर फ्यूजिंग को आयरन की सहायता से चिपका लिया है। ये देखिए दोनों नेक मैंने चिपका लिए हैं। अब दोस्तों एक काम और करना पड़ेगा, यहाँ पर इसे जो पट्टी ली है एक, इसे आयरन की सहायता से इसे थोड़ा सा इस तरह से इस पट्टी को तैयार करेंगे। इसे प्रेस की सहायता से आप इस तरह से इतनी चौड़ी पट्टी तैयार कर लेंगे तो ये थोड़ी लगाने में आसानी होगी, जितनी चौड़ी आप रखें। दोस्तों अब इसकी सिलाई करते हैं। तो सबसे पहले तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो एक्स्ट्रा कपड़ा लिया था इसी के ऊपर फोल्ड करते हुए सिलाई कर दी है। और साथ में अब इसमें जो ये कपड़ा लिया है पेपर फ्यूजिंग के साथ में, इसे इस तरह से रखेंगे और यहाँ पर इसमें सिलाई लगाएंगे और इस कपड़े को कटिंग करके इसे भी फोल्ड कर लेंगे। तो ये सिलाई लगा लेते हैं। यहाँ पर एक्स्ट्रा कपड़ा कटिंग कर दिया है और यहाँ पे छोटे छोटे कुटके लगा दिए हैं मैंने। यहाँ पर ये देखिए इस तरह से आपको छोटे छोटे कुटके लगाने हैं और इसे आपको यूँ लेते हुए नोक की सिलाई लगाएंगे। यहाँ पर नोक की सिलाई लगाकर इसे पैक कर लेंगे।
इस तरह से अपना जो नेक है तैयार हो गया है। अब लेंगे मेन पीस और इसका बी सेंटर इस तरह से रखेंगे और यहाँ पर इसे रखेंगे बी सेंटर में इसे, और यहाँ पर एक स्टिच लगा लेंगे कि नेक अपना जो है इधर उधर खिसके ना है। बी सेंटर रखें इसे। ये एक कच्ची सिलाई लगा लें आप। और यहाँ से इसमें सिलाई लगाएंगे। इस तरह से बराबर सिलाई लग गई। उसके बाद में इसमें एक्स्ट्रा कपड़ा है इतना छोड़ते हुए और वही कुटके लगाने हैं इस तरह से छोटे छोटे आपको सिलाई के पास तक, ठीक है। और वैसे ही जैसे उसमें सिलाई लगाई है वैसे ही इसमें सिलाई लगा लेंगे। इस तरह से अपना नेक बन चुका है और इसे एक बार फिर से इस तरह से नाप लेंगे। यहाँ पर इसे फिक्स कर लें और इस पे निशान लगा लें बिल्कुल बराबर से। दोस्तों अब हमें इस तरह की घुंडियाँ और जो पोटली बटन के साथ बनानी है तो किस तरह बनाते हैं। तो ये मैंने कॉन्ट्रास्ट कपड़ा लिया है और यहाँ तो आप इस तरह का फोम ले सकते हैं, थर्माकोल आता है वो ले सकते हैं, या कपड़ा भी यूज़ कर सकते हैं। इसे इस तरह से गोल करें आप और इसके अंदर डाल दें और ज़्यादा बड़ा न रखें और इसे धागे से इस तरह से लपेट दें और ऐसे गांठ लगा दें, ठीक है। तो ये इस तरह से तो ये बन जाएगा आपका। और एक्स्ट्रा कपड़ा उसको यहाँ से थोड़ा सा अलग काट दें, ज़्यादा नहीं काटें। अब इस तरह से एक चौकोर कपड़ा लेंगे जो सेम कुर्ते का होगा और उसे इस तरह ट्रायंगल शेप में लेंगे और फिर इसे इस तरह से ट्रायंगल शेप में लेंगे, ठीक है। ये ले लिया। उसके बाद जो पोटली बटन बनाया है वो इसके अंदर रखेंगे इस तरह से और इसे थोड़ा सा इस साइड में और थोड़ा सा इस साइड में इसे मिलाते हुए यहाँ पर इसे मिला लेंगे इस तरह से, ठीक है। और यहाँ पर इसमें सिलाई लगा लेंगे यहाँ पर। और एक्स्ट्रा कपड़ा थोड़ा काट देंगे। तो इस तरह से अपने को जो पूरे जितने नेक में लगेंगे वो बना लेने। अब हमने इसका जो एक्स्ट्रा मार्जिन था वो भी कट कर दिया है। अब इसके ऊपर अप्लाई करेंगे। तो इसे लगाने का तरीका आसान है। इस तरह से रखेंगे इसे और ये जो मार्किंग ड्रॉ किया था ये अपने को तैयार रखना। यहीं पर जो दूसरा नेक है अपना वो फिक्स सिलाई आएगी। यहाँ से बराबर लेते हुए बिल्कुल बराबर से आए। इस तरह से हमने ये सारे लूप्स जो बनाए थे अटैच कर लिए हैं। अब इसके ऊपर ये नेक इस तरह से रखेंगे बिल्कुल बराबर से, बी सेंटर को बी सेंटर से मिलाते हुए और यहाँ इसमें एकदम नोक की सिलाई में से अटैच कर लेंगे। यहाँ पर यहाँ से लेकर इसे चारों तरफ सिलाई लगाएंगे। ये लग चुकी है अपनी। अब इस पे पट्टी लगाएंगे। ये वाली जो उरेब की पट्टी थी ये देखिए, यहाँ से इसे स्टार्ट करेंगे और जो ये सिलाई लगाई थी वहाँ से इसे दबा देंगे। एकदम नोक की सिलाई में लगानी है। नीचे की जो सिलाई दिखे ना, और बिल्कुल एक सिलाई यहाँ पर और एक सिलाई इधर लगाकर इसको भी पक्का कर लेते हैं। दोस्तों इस तरह से अपनी पट्टी भी लग चुकी है और अपना जो नेक है करीब करीब तैयार हो चुका है। अब एक सुई लेनी है और उसमें डबल धागा पौना है और उस पर गांठ लगा लेनी है। और
इसे यहाँ से स्टार्ट करेंगे, ये पट्टी के ऊपर, ठीक है। और यहाँ पर जो छोटे से मोती थे अपने पास, उनका यूज़ करेंगे और यहाँ पर इसे इस तरह से यूज़ करेंगे। और ये जो गैप है अपना, वहाँ इनको लगाएंगे इस तरह से। फिर से दूसरा ले लें और फिर इसे उसी जगह पे निकाल लें। इस तरह से अपने को ये सारे लगाने हैं। इस तरह से दोस्तों अपना एक बॉट नेक डिजाइन बन के तैयार है। आप भी इसे बना सकते हैं, बिल्कुल आसान है, थोड़ा सा वक्त लगेगा। उम्मीद करता हूँ आपको यह वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगा हो तो अभी तक लाइक नहीं किया हो तो लाइक ज़रूर से करें, फैमिली मेम्बर में ज़रूर से शेयर करें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। तब तक हमारे साथ बने रहें। धन्यवाद।